پہلے ہی خادم سہن والا ہوں, ٹھیکے کی زمین کو مسئلہ حل نہیں ہوئے, اوپر سے تھے لوگ پانی بھی چراؤ تو پانی سرکار کو ہے, بڈیرا خادم حسین کو نہیں ہے. ابھی ابھی وڈیرا مہر لے آیا تھا, حساب کتاب چکٹا کر. وڈیرا مہر علی؟ ہاں سائیں, دو اڑھائی سال سے کچھ گہنے رکھے ہوئے ہیں میرے پاس, اٹھانے کا سائیں نام ہی نہیں لیتا تھا. ہاں یہ تو دوری ہے, بہت خوبصورت ہے, کس کی ہے؟ اب یہ تمہاری ہے. کیا کیا اس نے؟ ہماری دوری پہن کر ساتھی میں آئی تھی آج. کیا؟ پر بابا اس میں برائی کیا ہے؟ برائی ہے, مہر علی کے ساتھ ہمارا تنازع چل رہا ہے اور تم انہی کے زیور خرید کر لے آئے ہو صرف ان کو نیچا دکھانے کے. جھوٹ نہ بول رہے, رش ہے رو مرچو مڑا تھارو مہمان ہے, اچھی طرح خاطر کری سکتے لیکن ٹکے کی. پہلے تو بابا تمہاری شکل دو دو مہینے نظر نہیں آتی تھی, اب ہفتے میں دو دو چکر لگنے لگے ہیں حویلی کے. کہہ دیا اپنے باپ سے مانے دوری خالی نہیں چاہیے, وہ چھری چاہیے جو اس کو پہن کے بیا میں گئی تھی. کیا تھاری تو مر جانے اس کو نہیں بچے گا وہ زندہ. آئے اللہ کیا ہوا؟ آئے اللہ بیٹھو تو سی بیٹا, میں آپ سے پہلے کہہ رہی تھی مت اسے بھیجو, مت اسے بھیجو بیٹے کو, لیکن میری کون سنتا ہے؟ اماں بس کر بس کر, اماں کچھ نہیں ہوا مجھے, تجھے رونے دھونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہوں میں, تو جا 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 کے وہاں بیٹھ. میری بات کا جواب دو, کیا ہوا ہے؟ مہر علی والے لڑے ہیں تم سے؟ یا اللہ کیوں, کس لیے؟ ابا وہ ایسی بات کہہ رہے تھے کہ اسے برداشت نہیں ہوا, میں کیا کرتا ابا؟ آواز علی کو گولی کہاں لگی؟ شاید اس کے بازو میں لگی ہے, لیکن میں نے زیادہ غور سے دیکھا نہیں کیونکہ اس کے فوراً بعد مجھے اعجاز اور ڈرائیور نورل وہاں سے نکال کر لے آئے تھے. گولی سے نواز علی کی موت ہو گئی تو؟ ہو جانے دو, اتنی بڑی گالی سننے کے بعد بھی تمہیں مہر علی کے بیٹے پر ترس آ رہا ہے؟ یہ اس کے لیے اپنے بیٹے کی فکر ہے, کہیں نواز علی کا خون اس کے گلے نہ پڑ جائے. دیکھا جائے گا, خون گلے پڑتا ہے تو پڑنے دو, عزت سے بڑی اس دنیا میں کوئی چیز نہیں. بابا آپ کو انہیں وہاں پر بھیجنا ہی نہیں چاہیے تھا. اب جو ہو گیا ہے وہ ہو گیا ہے, ہم نے تو مہر علی کی اتنی عزت کی, اس کے نام اس کا خیال رکھا, بنیے سے خریدی ہوئی دوری ہم نے خود اس کے گھر بھجوائی تاکہ برادری میں مزید اس کی بے عزتی نہ ہو. وہ کہتا ہے کہ مجھے خالی دوری نہیں چاہیے, تمہاری بیٹی کا ہاتھ بھی چاہیے. میں دیکھتا ہوں وہ کمینہ کس طرح سے میری بیٹی کا ہاتھ مانگتا ہے, دیکھ لوں گا. السلام علیکم بابا سائیں. وعلیکم السلام. کیسی طبیعت ہے بابا سائیں؟ شکر ہے بیٹا, بہتر ہے, تھوڑی سی کمزوری ہے وہ بھی دور ہو جائے گی.
ये तुम खुद ले आई बेटा? जी बाबा साहब, वो रोजा को मैंने बाहर किसी काम से भेजा है। अच्छा बेटा, अपना ख्याल रखा करो, कपड़े वगैरह हवेली की मालकनों की तरह पहना करो, शान रहती है बेटा। बाबा साहब, मैं तो सादगी में ही ठीक हूँ, वैसे भी इस हवेली की शान तो आपसे है। बेटा वो रात तुमसे किस बात पे लड़ रहा था? कौन बाबा साहब? तुम्हारा मियाँ शहजाद अली खान और कौन बेटा? कुछ खास नहीं बाबा साहब, आपको तो पता है उनकी आदत का। वैसे वो है कहाँ पर? सुबह से नजर नहीं आया। अरे राहिल बेटा आओ आओ, सुबह से तुम्हें देखने को आंखें तरस रही है, आओ जीते रहो। बेटा इतनी जल्दी वापस जा रहे हो, दो चार दिन तो ठहरे होते। बाबा मैं कौन सा विलायत जा रहा हूँ, हैदराबाद तक की तो जा रहा हूँ, अगले हफ्ते फिर आ जाऊंगा, दो घंटे का तो सफर है। जैसे तुम्हारी मर्जी बेटा। अरे हाँ बेटा, वो तुम अपने दोस्तों के साथ गेस्ट हाउस के एक कमरे में रहते हो, अपने हैदराबाद वाले बंगले में क्यों नहीं रहते? बाबा साहब वो तो ठीक है, दोस्तों के साथ जॉइंट स्टडी रहती है और अदा निसार और भजाई डिस्टर्ब भी ना हो इस वजह से। अच्छा अच्छा, जिसमें तुम्हारी खुशी बेटा। राहिल तुमने कुछ खाया पिया भी है या ऐसे ही जा रहे हो? जी भजाई मैंने खा लिया। अच्छा भजाई, खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। अच्छा बाबा साहब। अच्छा बेटा अजीत, खुदा हाफिज। अल्लाह हाफिज। आज तो इस लड़के ने हद कर दी है, यहाँ गली तक हमारा पीछा करता हुआ आ रहा है। लगता है तुम्हारा पक्का आशिक है, पूरी इन्फॉर्मेशन रखता है, अब हमें भी इसका नाम मालूम करना पड़ेगा। पुष्पा चौंच ले मत कर, मैं बहुत परेशान हूँ। एक तो तुम परेशान बहुत जल्दी हो जाती हो, तो परेशानी वाली बात नहीं है क्या? क्या परेशानी वाली बात है? वो लड़का तुमसे बात करना चाहता है और तुम नहीं करना चाहती, बस बात खत्म। बात खत्म हो तब, अगर वो लड़का फिर पीछा करे तो समझो वो अपनी बात का पक्का। ठीक ना समझो? एक ही बात है, खुदा की कसम अगर अदा मीर हसन को पता चल गया तो क्या कॉलेज आना बंद हो जाएगा? देखो इस उम्र में ना सभी करते हैं सिवाय तुम्हारे। करती होंगी, मुझे क्या, अब अपने कॉलेज को ही देख लो, 99.9% लड़कियां इस उम्र में मुब्तला हैं। छुट्टी के वक्त नहीं देखती आशिकों की कितनी भीड़ लगी रहती है गेट के बाहर, मगर मुझे इस तरह का रोक पालने का कोई शौक नहीं है। तुम्हारी मर्जी, वैसे लड़का बहुत हैंडसम है तो तुम कर लो दोस्ती, सोच लो पछताओगी। क्या हुआ? बस यार काम ही नहीं बना। यानी मामला वहीं का वहीं रहा? और वो चिट्ठी जो तुमने लिख रखी थी वो है मेरे पास। हद कर दो यार तुम भी, यानी आज तक ना उस लड़की से बात कर सके हो और ना ही खत दे सके हो। मैंने कोशिश तो की यार, वो मेरी बात सुनने के लिए तैयार नहीं तो मैं क्या करूं? अबे यार किसी तरीके से उसके हाथ में ही थमा देते यार। वही तो मैं चाहता था, वो रुकी नहीं एक लम्हे के लिए भी। अरे यार तुम्हारी जगह मैं होता ना। हाँ तो क्या कर लेते? अब तक चार पांच डेट मार चुका होता मैं। अच्छा बड़े खुशफहमी में हो तुम। और क्या, तुम्हारी तरह मैं डरपोक नहीं हूँ जो अब तक लड़की से बात नहीं कर सके। वैसे उसका नाम भी जानते हो कि नहीं? हाँ जानता हूँ जानता हूँ। कौन सा नाम है उसका? तुम उससे कभी बात तो कर सकोगी नहीं ये मैं जानता हूँ। क्यों नहीं कर सकता बात मैं उससे? लेकिन यार मैं क्या करूं,
कुछ कहने सुनने के लिए तैयार ही नहीं। बड़ी शायद किस्म की लड़की लगती है मुझे। बात सुनो मेरी, जो कुछ तुमने इसमें लिखा है ना, किसी तरह उसके हाथ में थमा दो। अगर इस खत को उसने बड़े बगैर फेंक दिया तो? तो यार किसी बड़े पीर का वास्ता दे दो। जी बापू, क्या कह रहे हो? क्या भाई, नवाज अली को किसी ने गोली मार दी? मैं तुम्हारे साथ। हाँ मत कर, मत चल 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 चल। डॉक्टर साहब, घबराइए मत, परेशान होने की कोई बात नहीं। वैसे आपका बेटा बड़ा बहादुर है। अरे आखिर बेटो किसको है, मेरे लिए को बेटो है। कह रहा था मुझे बेहोश मत करो, ऐसे ही गोली निकाल दो। तो नहीं कर रहा था बेहोश, एहतियातन जरूरी था। अभी इसको होश आ जाएगा थोड़ी देर के अंदर, कम से कम एक घंटे तक इसको पानी नहीं पिलाना है। ठीक है, दवाई लिख कर दिए वो मंगवा लेना, अल्लाह बेहतर करेगा। इंशाल्लाह 2-3 दिन के अंदर आपको फारिग कर लेंगे। अरे बड़ी मेहरबानी डॉक्टर जी, बड़ी मेहरबानी। बापू, कितनी है भाई नवाज अली? अंदर है कमरे में। चेहरे से क्या हुआ है बापू, किसके साथ झगड़ा हुआ है? अरे आराम से बतलाऊं, आराम से। अच्छा ठीक तो है ना बाबू? अरे हाँ बेटा, ये बाजू में गोली लगी है। अच्छा बाबू, किसके साथ झगड़ा हुआ है? अरे हाँ अंदर आराम से बतला। हाँ हाँ मीर हसन खान, तुमने जो भी किया वो बिल्कुल सही किया, क्योंकि तुम्हारी जगह पर कोई और होता तो वो भी यही करता। कोई भी गैरतमंद इंसान काली बर्दाश्त नहीं कर सकता। लेकिन लेकिन क्या बाबा? देखो बेटा, हमेशा एक बात याद रखो, जो चीज नाखून से छिल जाए उसमें छुरी कभी नहीं डालनी चाहिए। उन्होंने जो जल्दबाजी की, बदकलामी की, उसकी सजा उनको मिल गई। मेहर अली के बेटे को अगर गोली लगी है तो जख्मी तुम भी हो गए, हमारी तरफ से हिसाब बराबर है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि ये मामला यहीं पर खत्म हो जाना चाहिए। तो बाबा हम कब बात को बढ़ा रहे हैं? वही तो मीर हसन, अगर देर हो गई तो बात बढ़ भी सकती है। बाबा काहे की देर? फैसले की बेटा। बेटा मैं चाहता हूँ कि आपस में मिल बैठ कर इस मामले को रफा दफा करें। आपस में मिल बैठ कर? हाँ बेटा, ऐसा ही होता है, दिलों से कदूर से निकल जाने चाहिए। मैल अगर कहीं अंदर में रह जाए तो कहीं ना कहीं नुकसान जरूर पहुंचाता है। हमारी खैर है, हम तो शायद ऊंच नीच भी बर्दाश्त कर जाएं, लेकिन तुम और मेहर अली का बेटा नवाज अली नौजवान हो, कहीं आमना सामना हो गया तो गर्म खून उबल भी सकता है। और हाँ बेटा, एक काम और करो, बड़ी हवेली जाओ और वहां जाकर रईस जमाल खान से टाइम ले लो। उनसे कहो बाबा सही खिदमत में हाजिर होना चाहते हैं, बहुत जरूरी मामला है, आप हमें वक्त दें। बाबा बाबा इस तरह तो अगले समझेंगे कि हम लोग डर गए इसलिए फैसले के लिए हाथ पांव मार रहे हैं। जैसे मैं आपको कह रहा हूं वैसे करो, इस बात को अपनी अना का मसला मत बनाओ। जाओ शाबाश। जनो जी माँ जी, ये न्याज उठाकर बार बच्चा में बांट दे। अम्मा मड़ो बड़ो देख घबरा रही हो, जाने अस्पताल में क्या? अल्लाह से दुआ कर, दुआ कर अल्लाह से, सब ठीक हो जाएगा। वही तो कर रही थी,
सुबह से अलार्म मची पड़ रही थी। बस तो फिर कुछ नहीं होएगा हमारे बच्चा ने, कुछ नहीं होएगा। अल्लाह चाहेगा तो दुश्मनों का मुंह काला होएगा। मरमौला हमारे शेर बच्चे पे रहम कर। मुर्शद साईं मां तारे मजार पे चादर चढ़ाऊं, हमारा बच्चा खैर से घर आ जाए। अम्मा मां अस्पताल जाऊं? तू कैसे जाएगी दुल्हन? खैर से सभी तो हैं उसके पास। पर अम्मा फिर भी ठहर जा कोई खैर की खबर तो आने दे। खुदा गारत करे मीर हसन ने खादिम हुसैन की पीढ़ी खत्म हो गए। हमारे शेर बट्टे पे गोली चला दी। बेटा मोहसिन आ गए हो तू? मारो नवाज अली कैसो है? हाँ ऑपरेशन हो गए हो ना? अब कैसो है वो, जल्दी बताना। ठीक है माँ ठीक है, तू इतनी परेशान ना हो। मारा बीरा मारा भाई सच सच बता। हाँ भाभी भाई ठीक है, ऑपरेशन करके गोली निकाल दी है। तो तपेर घर क्यों ना आए हो? आज रात या कल डिस्चार्ज कर गए माँ, फिर घर आ जाई। या अल्लाह तारो लाख लाख शुक्र, तारो लाख लाख शुक्र। मारे बच्चा ने अपनी हिफाजत में रख, मारे बच्चा अपनी हिफाजत में रख। कुंजल, अरे कुंजल सुनती नहीं है क्या? क्या हुआ? अरे अखिलेश में रोने की क्या बात है? मेरा नाम क्यों लिया उन्होंने? ये क्यों कहा कि धुरी के बजाय कुंज का हाथ चाहिए? उन्होंने कहा और हमने दे दिया। तू कोई ऐसी वैसी चीज है? इस खानदान की इज्जत है तू। फिर भी मेरा नाम तो लिया उन्होंने, गाली तो दी है हमें। तो फिर उसकी सजा मिली ना उन्हें? तेरे भाई ने गोली मार दी ना नवाज अली को, शुक्र करे कि वो बच गया। इसीलिए तो मैं तेरे को बता नहीं रही थी, फजूल में खुद को हलकान कर रही हो। उन कमीनों ने कह दिया और तुमने दिल पे ले लिया। हमने भी भरी बुरादरी में उनकी वो बेइज्जती की है, जो अगर गैरत वाले होंगे ना तो जाके डूब मरेंगे दरिया में। चल अब तू परेशान मत हो, जा जाकर सो जा, सुबह को उठ के कॉलेज भी जाना है। अरे पागल है बिल्कुल तो। पुष्पा जल्दी चल, क्यों ये हमारा पीछा कर रहे हैं? जल्दी क्यों पर क्यों जल्दी? कौन है? वो अम्मा मासी है काम वाली।
अल्लाह तू खैर करना। अम्मा, ओ अम्मा, क्यों इतना परेशान हो रही हो? आ जाएगी ना कुंज? कुंज ने इससे पहले कभी इतनी देर तो नहीं की। तो आज हो गई ना देर। हो सकता है कॉलेज में देर से छुट्टी हुई हो। ये कॉलेज वाले भी ना ज्यादा पढ़ाने लगते हैं। न जाने क्यों मुझे तड़का सा लग रहा है। देखो अम्मा, तुम खामोखा परेशान हो रही हो और मुझे भी कर रही हो। नूरबानो, तो गुण मुझे पानी के ला कर दे। अच्छा, मैं अभी लाती हूँ। हाँ, हौसला रख, मैं अभी लाती हूँ। अल्लाह, मेरी दीदी रहमान, खैर करना मेरे परवरदिगार। भाजाई, शुक्र अल्लाह का कि तुम आ गई। इतनी देर कर दी? हाँ, ऐसे थोड़ी करते, बता तो देते। अम्मा, पता नहीं दीख तू कितनी परेशान है। कुछ तुम कहाँ चली गई थी? आ गई आपकी कुंज अम्मा। क्यों इतनी देर कर दी? कहाँ चली गई थी? पुष्पा के घर। पुष्पा के घर? सीधी घर क्यों नहीं चली आई? तुम्हें अंदाजा नहीं है कि हम सब तुम्हारी वजह से इतने परेशान हो रहे होंगे। जाना ही था तो इतना देर जाती। अम्मा, इसे बैठने तो दो, सांस तो लेने दो। आते ही डांटना शुरू कर दिया। वो अम्मा, मैं और पुष्पा कॉलेज से आ रहे थे। मैं डर के मारे पुष्पा के घर चली गई। कुछ लोग हमारा पीछा कर रहे थे। ये तुम क्या कह रही हो? हाँ माँ, कॉलेज से यहाँ गली तक एक जीप हमारा पीछा कर रही थी। उसमें 2-3 लोग सवार थे। फिर मैं डर के मारे पुष्पा के घर चली गई। और वो जीप वाले? बात का नहीं पता। कौन लोग थे वो? कुछ अंदाजा है तुम्हें? नहीं माँ जी। अरे चुको, क्या पूछती है? इस छोकरी की कोई उनसे दुआ सलाम है क्या जो ये जानेंगे? अरे फिर भी कुछ पता तो चले कि वो किसका पेशा कर रहे थे। इसका कर रहे थे क्या? कुंज का? माँ जी, कुंज बता रही थी कि तमीर हसन की लड़ाई हुई है वो डेरे मेहर अली के बेटे के साथ। हो सकता है ये उनके आदमी हो। समझ गया मैं, ये वही चक्कर है, वही जोड़ी वाला। अभी हमारा क्या होगा? लगता है किसी न किसी तरह हमको ये हार वापस देना पड़ेगा, नहीं तो ये बड़े रेट हमारा जीना हराम कर देंगे। दिव्या, राम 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 राम। कब तक यूं धरती नापते रहोगे? मैं पूछती हूँ, क्या सोच रहे हो? मुझे तो यकीन नहीं आ रहा। किस बात का तुम्हें यकीन नहीं आ रहा? मैराली वाले इतनी घटिया हरकत कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकता? जो शख्स इतनी बड़ी गाली दे सकता है, लड़की का हाथ मांग सकता है, वो घटिया हरकत भी कर सकता है। किसकी खातिर? पीछा किसके लिए? कहीं कुंज को गलतफहमी तो नहीं हुई? वो कोई बच्ची तो नहीं है? कुंज? ओ कुंज। जी अम्मा। इधर आधी। लो, अब खुद तस्दीक कर लो। बेटा, तुमने कैसे समझ लिया कि वो मैरली वालों के आदमी थे? वो किसके आदमी थे, कौन लोग थे, मुझे क्या मालूम। लेकिन वो पीछा हमारा ही कर रहे थे। बाबा, मैं यकीन से कह रही हूँ कि वो लोग जीप में सवार थे और जीप आहिस्ता आहिस्ता हमारा पीछा कर रही थी। तुम्हें उन्होंने कुछ कहा? नहीं, हम जल्दी जल्दी पुष्पा के घर चले गए। कहीं से उठाने की कोशिश तो नहीं कर रहे थे? ऐसा हुआ तो मेरे लिए सीने में मैं गोली उतार दूंगा। लेकिन पहले छोकरी का तो कुछ करो। क्या? मेरी मानो तो कूंच का कॉलेज जाना बंद कर दो। क्या? भाई जी, जूस पी लो। मोहसिन खान, नवाज अली खान को सारे की कोई जरूरत नहीं है। फिर भी भाई जी, दुश्मन समझे को? नवाज अली खान सारे पे चली हो। रे मोहसिन, रे मारो शेर है, नवाज अली मारो शेर है।
डॉक्टर कह रही हो कि टेम्परेचर की वजह से आज और अस्पताल रखेंगे बापू, कल तक घर ले जाएंगे। अरे हाँ ठीक है। जख्म का क्या है, निशान बाकी रहेगा तो सीने में अंदर इंतकाम की आग भी जलती रहेगी। आग बुझ गई तो सब कुछ गया। अरे फिर सर उठा कर कैसे जिएंगे आप? नवाज अली ते मारो फकर, मारो फकर है ते। हार आई भाई जी, ठीक है अल्लाह का शुक्र है। हाँ थोड़ा टेम्परेचर है, कल तक छुट्टी होगी। हाँ हाँ कल सुबह मिलते हैं। कुंजा, ओ कुंजा, कब तक इस तरह रोती रहोगी बताओ ना, कब तक रोती रहोगी? चलो उठो, इतनी रात हो गई है, चल के खाना खा लो। मैंने नहीं खाना खाना। तुमने सुबह से कुछ नहीं खाया? देखो वो जो कुछ भी कर रहे हैं ना, तुम्हारी भलाई के लिए कर रहे हैं। तुम समझती क्यों नहीं हो, इस खानदान की इज्जत के लिए कर रहे हैं। कैसी भलाई, कैसी इज्जत भलाई? मेरे कॉलेज आने में क्या इज्जत कम हो जाएगी? तुम समझती क्यों नहीं हो मेरी रानी, कल को खुदा ना खास्ता कोई वाकया हो जाए तो? आज तो उन्होंने तुम्हारा पीछा किया है, कल को खुदा ना करे गाड़ी में डालकर ले गए तो? ऐसा क्यों होगा पगली, ऐसा ही होता है यहाँ। कॉलेज जा रहे मुझे। अच्छा अच्छा तुम कॉलेज जाओगी, जरूर जाओगी, लेकिन अभी नहीं, मामले को ठंडा होने दो। मैं तुम्हारे भाई को कहूंगी कि बाबा से बात करें। अब तो ठीक है? अच्छा अब बच्चों जैसी बातें तो मत करो। जाओ मुंह हाथ धो लो, मैं खाना गर्म करती हूँ, मैंने भी सुबह से खाना नहीं खाया। जल्दी से आ जाओ ठीक है। मोहसिन यार कॉलेज ऑफ हो गया होगा। क्या मतलब? तो ऐसे कर जल्दी कर। क्या हुआ यार? तू यहाँ से टर्न कर, कुंज का जो घर है ना उसकी गली का शॉर्टकट यहाँ से, यहाँ से टर्न कर। ओके ओके यार ओके, मगर यार आज शाम को तो बापू वाले बोर्ड जा रहे हैं। यार शाम में अभी बहुत टाइम है, बहुत दूर है, अभी से क्यों परेशान हुआ? चल चल चल। ओके ओके। नूरा, ओ छोरी नूरा। जी माँ जी। मंगल हाँ आ रहा है कि नहीं? आते ही होंगे माँ जी, चाचा वल्लूने में बोल कर तो आई हूँ। उसकी बीवी ने भी तो बोलना हो, खुशी की बात है, शाम को सहरा कौन गाएगो? क्यों नहीं मैं भी गाऊंगी ना। खैर से नवाज अली घर आ रहे हो है, अल्लाह साईं जिंदगी दे, उनके सेहत दे। आमीन आमीन। अच्छा अंदर जा, देख दुल्हन गुलशन तैयार हुई के नहीं हुई। और हाँ वो मोटा जानू ने बोल किया के बकरो काट गोश्त जल्दी भेजे। जी माँ जी। आखिर कब तक इंतजार करें यार, वहाँ बापू और भाई नवाज भी परेशान हो रहे होंगे। तुम्हें गए कहाँ? बस यार दो चार मिनट ठहर जा, बस अभी तांगा आने वाला। वैसे नाम क्या बताया तुमने? कुंज। वाह नाम तो बड़ा प्यारा है, तुम्हें किसने बताया? एक दिन उसकी फ्रेंड बुला रही थी, मैंने सुन लिया। बस इससे आगे कुछ नहीं, कम से कम उसके घर तक तो जाते हैं, पता तो चलता कौन है किसकी बेटी है। यार वो सामने तांगे से उतर कर अंदर गली में जाती है, अब मैं अंदर गली में कैसे जाऊं, उसका पीछा कैसे करूं? हाँ ये मुश्किल तो है, हुजूर में बात गले पड़ जाएगी। हाँ हाँ इसलिए तो वहां तांगा जाने के बाद मैंने उसे वहां बात करना चाहिए। लेकिन उसने घास ही नहीं डाली।
क्या हुआ? वो तो अकेली आ रही है। हाँ यार, वो सामने तांगे में देखो, ये कुंज की फ्रेंड है, ये दोनों हमेशा साथ आती जाती है। अरे हाँ, ये तो वाकई अकेली आ रही है। वही तो, कुंज कहाँ रह गई? बस तो फिर वो आज आई नहीं। ऐसे कैसे? क्यों, वो बीमारी पड़ सकती है, कोई और काम भी हो सकता है। ऐसा कभी उसी से पूछ ले। इससे पूछूं? क्या कि कूद क्यों नहीं आई? मुझे क्या देख रहा है यार, मैं सही कह रहा हूँ, मौका बहुत अच्छा है, चलो निकल जाएगी यार। चल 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 ना यार, चल ना यार, हमें इससे क्या लेना देना? जो बात तुम कूद से डायरेक्ट नहीं कह सके, इसको तुम कह दो, हो सकता है तुम्हारे पास कौन तो जरूर पहुंचा दे। और अगर अगर मगर कुछ नहीं देख वो तो पता चली जाएगी। चल जाओ ना, जाओ ना। हाँ बाबू, बस राहुल ने ड्रॉप करके मैं आ रही हूँ। और राहुल ने कुछ काम है? हाँ हाँ, बस मैं आ रही हूँ। मर्जी और पसंद भी शामिल है। आप हमारी पसंद है सर, कभी अपनी उंगली से मत उतारना। कुछ भी हो जाओ, मैं रहूं ना रहूं, हमारी इस निशानी को हमेशा अपने साथ रखना। दुल्हन गुलशन, माँ जी पूछ रही हैं, आप तैयार हुई के नहीं? हाँ, कह दे, तैयार हो रही हूँ। पहले तुम ये बताओ, तुम आज कॉलेज क्यों नहीं आई? पहले तुम बताओ, कौन पूछ रहा था? मेरी सैमा। वो तुम्हारी दोस्त है? तो फिर कौन है? कोई स्पेशल किस्म का। अब पहेलियां मत बुझवाओ, बताओ कौन। कसम से स्पेशल है, दफा हो जाओ, मुझे भी सुनने का कोई शौक नहीं है। सुनोगी ना तो शौक खुद ब खुद पैदा हो जाएगा। क्या मतलब, बोलो। अच्छा सुनो सुनो सुनो, आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था। क्या हुआ? अबे यार, वही तुम्हारा जद आशिक। उफ, मैं तो डर गई थी। कौन आशिक? ये आके मेरा रास्ता रोक लिया उसने, गली के कोने पे पकड़ लिया मुझे। पकड़ लिया? अबे ऐसे नहीं यार, मेरे रास्ता रोककर मेरे सामने खड़ा हो गया, कहने लगा आपकी फ्रेंड नहीं आई आपके साथ। क्या? आई स्वेर, आई डोंट बिलीव इट। मुझे क्या जरूरत पड़ी झूठ बोलने की? ओह गॉड, लड़का स्टिकर चिपक गया है, क्या करें। खैर वो बात का मसला है, पहले तुम ये बताओ आज कॉलेज क्यों नहीं आई? क्या हुआ, कोई बात है, बताओ ना। बाबा साहब आप भी हद करते हैं, यानी अब आप उन कुत्तों के डर की वजह से अपने बच्चों को पढ़ाना छोड़ दें। ऐसी कोई बात नहीं है बेटा। अम्मा आप तो चुप ही करो। क्यों चुप हो जाओ, कल कुछ हो जाए तो? उनके बाप ने भी इतनी मजाल नहीं को ऐसी ऐसी बात करने की। मैं रैली के घर वालों का सफाया कर दूंगा, आग लगा दूंगा उनके कोर्ट को। आराम से बेटा आराम से, जज्बाती होने की जरूरत नहीं है। तुम जो कुछ करोगे वो बाद में, पहले तो छोकरी गई ना।
तुम मत बोलो बीच में, हमें छोकरी गई। देखो बेटा, तुम्हारी माँ का खर्चा भी बिल्कुल जायज है, अगर वाकई उन्होंने पीछा किया है तो फिर ये कोई मामूली बात नहीं है। बाबा हिसाब तो उनको उसका भी देना पड़ेगा। मेरी बात सुनो बेटा, देखो अगर उन्होंने ये सब कुछ किया है और हमने इस पे नहीं सोचा तो वो अमलन भी ये कर सकते हैं। मेरा ख्याल है कि अगर दो चार दिन कॉलेज लड़की नहीं गई तो क्या फर्क पड़ता है? फर्क पड़ेगा बाबा, फर्क पड़ेगा। वो समझेंगे कि हम डर कर बैठ गए और मैं ऐसी बुजली पर लाना भेजता हूँ। अच्छा, हाथ से मौका दे रहा है दुश्मनों को अपनी बेइज्जती कराने का। अम्मा किसी के बाप में इतनी मजाल नहीं कि हमारी बेइज्जती करे। बस एक फैसला कर लिया मैंने, अपने आदमी साथ कर दूंगा लेकिन पूंछ कॉलेज जरूर जाएगी। बस